बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम ये खालिद है और मैं पीसी बोर्डों में पीआर मैनेजर हूँ। मुझे साइटिका पेन हुई थी और मैंने उसका कोशिश की कि इलाज करवाऊँ, लेकिन उसका मुझे जो मेडिसिन और पेन किलर दिए गए उससे कोई ख़ास फ़र्क नहीं पड़ा। तो मुझे किसी रेफरेंस से CTV पाकिस्तान का पता चला कि यहाँ पर आमिर साहब जो है उनके पास जदीद टेक्निक है, उसकी बेस पर वो ये इलाज करते हैं। तो मैंने यहाँ पर उन्होंने कहा जी आपको 3 सेशन होंगे, अगर ज़रूरत पड़ी तो आपको चौथा सेशन भी करना पड़ेगा। तो मैंने 3 सेशन किए और चौथे सेशन के लिए थोड़ी सी बात एहतियाती हुई, जिसको वजह से चौथे की ज़रूरत पड़ी और फिर मैं आज चौथे सेशन के लिए इनके पास आया हूँ। और इसमें बेसिक चीज़ यही है कि आप जो एहतियात बताते हैं वो आपको ज़रूर करनी चाहिए। और इसमें ज़्यादा बेड रेस्ट है, हार्ड बेड का यूज़ करना है, और जो हिदायत बताते हैं या जो लिखी हुई हैं उसके मुताबिक अगर आप काम करेंगे तो इंशाल्लाह आप जल्द से एहतियात होंगे। तो मैं तो यही कहता हूँ कि अल्लाह इनका भला करे कि मुझे किसी के रेफरेंस से इनके पास आना पड़ा और यहाँ आया हूँ और आज मुझे वाकई रिलीफ फील हुआ है। और मैं आप दोस्तों से भी कहूँगा अगर किसी को कोई मसला हो डॉक्टर्स के पास, और ठीक है हर एक का अपना एक तरीक़ाकार होता है, लेकिन इनके पास जो जदीद सिस्टम है उसके साथ अपनी टेक्निक के साथ ये जो इलाज करते हैं तो उससे मैं बेहतरी फील करता हूँ। और आप भी आ सकते हैं और दूसरों को भी बता सकते हैं। थैंक यू जी, थैंक यू सो मच। ठीक है, सीधा लेट, बिल्कुल सीधा लेट, टांगे सीधी करें, जिसम ढीला छोड़ दें, बस जिसम ढीला छोड़ दें। चलें, उल्टे होकर लेटें, जरा हाथ पीछे करें, मुंह को सीधा रखें, लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें, फिर लंबा सांस अंदर लें, बाहर निकालें। उठें, साइड करवट जोड़ के, साइड करवट जोड़ के उठें, चेक करें, ये रात में बाहर इनकी ये देखें कि पाँव छोटा बड़ा लग रहा है आपको, टांग छोटी सी लग रही है, ये देखें ये बड़ा लग रहा है, आप देखें ढीला छोड़ने से बिल्कुल ढीला छोड़ देंगे, ढीला छोड़ देंगे, टाइट नहीं करना, ढीला छोड़ देंगे, कुछ भी नहीं होता, कुछ भी नहीं होता, ढीला छोड़ना, ढीला छोड़ने करना। ये करना को खिंचाव खत्म हुआ है, साइड करवट पे होके उठें, साइड करवट पे होके उठें, गर्दन ऊपर नीचे करें, बाजू ऊपर नीचे करें, जो खिंचाव था प्रेशर था खत्म हुआ है, हल्के हुए हैं कंधे, फर्क पड़ गया। वो आराम से आएगा भाई, वो प्रोसीजर होता है पूरा, उसके मुताबिक चल रहा है। इधर साइड करवट पे होके करें, सांस लेने में मसला तो नहीं होता। नीचे वाली टांग सीधी करें, ऊपर वाली को ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ें टांग, इधर दर्द होता है, ये इधर साइड में, इस हाथ को कंधे पे रखें, सांप को नीचे रखें, कंधे को ढीला छोड़ दें, पीछे जाने दें, ढीला छोड़ दें कंधे को, जिस्म को ढीला छोड़ें, बिल्कुल ढीला छोड़ें, पीछे जाने दें, ढीला छोड़ें, ढीला छोड़ें, पकड़ना नहीं है इसको, ढीला छोड़ें, पीछे जाने दें जिस्म, कंधे को ढीला छोड़ देंगे, सर को नीचे रखें, डरे नहीं, पीछे जाने दें इस कंधे, आपने कड़ाया हुआ कंधा यूं ही ठीक होगा, कंधे को ढीला छोड़ें, जिस्म को ढीला छोड़ेंगे तो ठीक होगा, नहीं तो नहीं होगा। इसको बिल्कुल ढीला छोड़ें, टांग को ढीला छोड़ें, इसको पीछे सीधे करें, नीचे वाली टांग, इसको ढीला छोड़ दें, टांग
अब इसके अंदर को किसी जाने नहीं, ढीला छोड़ दें ऐसे, यूँ ढीला छोड़ें। चलें साइड चेंज करें। ये घुटनों वाला थोड़ा फाका है। एक साथ नहीं आता भाई, पूरा प्रोसीजर होता है उसके मुताबिक साइड सीधा करें टांग को, नीचे वाली टांग को सीधा करें, पीछे जाने के कंधे को ढीला छोड़ दें, ढीला छोड़ने कंधे को पीछे जाने दें, गर्दन को सीधा रखें, सिर्फ इसको पीछे जाने दें। चलें उठने साइड करवट पे होगी, सीधा नहीं होता, साइड करवट पे होगा। जी उठें चलें, जरा चल के चेक करें कमर का दर्द, गर्दन का दर्द, कंधों का दर्द, इसमें कमर में जो सेंटर में दर्द है ना वो चेक करें, वो बेहतर हुआ है, कंधों का खिंचाव प्रेशर बेहतर हुआ है, वो ठीक हो जाएगा, ऐसा था वो ठीक होगा। अभी फर्क पड़ा है, पहले से कितना बेहतर लग रहा है? 100 में से कितने % बेहतर लग रहा है? 50% बेहतर लग रहा है, 70% लग रहा है, 100% लग रहा है, 90% लग रहा है, कितना बेहतर लग रहा है? काफ़ी बेहतर लग रहा है। चलिए आ जाए, टांगें बिल्कुल सीधी करें, सीधे होकर लेटते हैं। भाई साहब आपके साथ होते हैं, भाई साहब अंदर आए भी इनकी टांग देखें, एड़ी से देखें कि छोटी बड़ी लग रही है टांग आप, ठीक है? कौन सी छोटी है कौन सी बड़ी? जी गर्दन को ढीला छोड़ो, ढीला छोड़ो, आपने गर्दन को नहीं लाना, ठीक है? आपने तो ढीला छोड़ दें, बस छोड़ दें, जैसे सोए होते हैं ना, बस ढीला छोड़, ढीला छोड़ें, राइट है। उठें साइड करवट पे होके, हाँ जी जी उड़ जाओ, बाजू पंजे करें, गर्दन करें, देखें ये खिंचाव खत्म हुआ है, प्रेशर खड़ा होके करें, चल के करें, चेक करें, देखें खिंचाव प्रेशर खत्म हुआ, कंधों का ये खिंचाव प्रेशर खत्म हो गया, तो 1 मिनट भी नहीं हुआ। उस टाइम भी चेक कीजिए, साइड करवट पे लेटें, साथ में रखें, ढीला छोड़ दें इसका, कमर को सीधा करें, थोड़ा सा आगे बस। इस टांग को सीधा करें, बस ढीला छोड़ के कर साइड चेंज करें, जी आगे वाली थोड़ा सा आगे, बस ज़्यादा कंधे पे रखें, पीछे जाने दें, ढीला छोड़ दें, कंधे को पीछे जाने दें, साइड करवट पे होके बाजू के साइड पे, सीधा कमर के जोर पे नहीं उठना, बाजू के जोर पे उठना। चलें अभी जरा चल के चेक करें कमर का दर्द है, नहीं होने का बहुत फर्क है, ये नहीं देखना गरम सरद नहीं, वो गरम सरद को छोड़ के आप आए थे, अब इतना फर्क है, पहले देखना है क्या ये एक्सरसाइज इसका को फर्क है, ये फर्क ये पुष्कर मतलब ये हल्का फील हो रहा है, ये पहले से खिंचाव खत्म है, इसे है इस जगह तो कुछ थोड़ा महसूस होता है, चल के ना थोड़े कदम चल के दोनों का प्रेशर, कमर का दर्द, ये 2 चीजें देखें ठीक हुई हैं। ये साइड वाला होगा अभी,
इसको अभी नहीं छेड़ा हमने, कमर के दर्द को